नमस्कार, मैं डॉक्टर मयंक सक्सेना, एडिशनल डायरेक्टर, डिपार्टमेंट ऑफ पल्मोनरी मेडिसिन, फोर्टिस हॉस्पिटल, नोएडा। फ़ोन में नोटिफिकेशन आता तो होगा ना? ऐसे ही बॉडी के सिस्टम्स में अगर कुछ भी खराबी आने वाली होती है, खराबी चल रही होती है, तो बॉडी भी आपको सचेत करती है नोटिफिकेशन भेज के। अब ये नोटिफिकेशन कैसे पता चलते हैं? सिम्पटम्स के थ्रू। सिम्पटम्स जैसे कि अगर हम लंग्स की बात करें, अगर किसी को लंग्स में प्रॉब्लम है या आने वाली है, तो कोई सिम्पटम्स हैं, जैसे खांसी आना, खांसी जो कि 14 दिन से ज़्यादा की खांसी है, बलगम के साथ में है या बलगम के बिना है, साथ साथ बलगम के साथ आपको खून भी दिखाई देने लग जाए, या फिर आपकी सांस फूल रही हो, बुखार जो कि 14 दिन से ज़्यादा ठीक नहीं हो रहा हो, साथ साथ में आपको चेस्ट में पेन होता हो, तो ये सिम्टम्स आपके लंग्स की डिजीज़ के सिम्टम्स हो सकते हैं। इसलिए अगर आपको ये सिम्टम्स हैं तो अपने डॉक्टर के पास जाएं, जो कि उचित जांच करेंगे, जांच के हिसाब से डायग्नोसिस करेंगे और डायग्नोसिस के हिसाब से ट्रीटमेंट करेंगे, और ट्रीटमेंट जब होगा तो आपके नोटिफिकेशन सिम्टम्स पूरी तरह से सही हो जाएंगे। धन्यवाद।